लगातार चल रही खांसी से परेशान हैं तो 3 घरेलू उपाय ज़रूर आजमाएं। बिना दवाई घर पर ही इलाज। पहला उपाय, 1 चम्मच अदरक का रस लीजिए और उसमें मिलाइए 1 चम्मच शहद। दिन में 2 बार लें। गले की जलन और खांसी दोनों में राहत मिलेगी। दूसरा उपाय, रात को सोने से पहले 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी डालकर पिएं। ये अंदर से इन्फेक्शन को ख़त्म करता है। तीसरा उपाय, तुलसी, मुलेठी, लौंग और थोड़ा अदरक मिलाकर काढ़ा बनाएं और गर्म गर्म पिए। बलगम वाली खांसी में बहुत असरदार है। अगर खांसी 2 हफ्ते से ज़्यादा हो गई है या सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है तो डॉक्टर से ज़रूर मिलें। ऐसे आसान घरेलू नुस्खों के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। जब तक के लिए धन्यवाद।